Hello and welcome friends sir, DDL यानि की data definition language, full form क्या होता है data definition language, तो DDL commands में एक command आता है alter, तो alter command का use करके और हम किस प्रकार से किसी भी नए column को add करेंगे Microsoft Access के अंदर, आज हम यही देखने वाल हैं, तो आई ये चल ये start करते हैं access को, यहाँ पर access का कोई भी version आप इस्तमाल कर सकते हैं, मेरे पास 2021 ह मैं AC को इस्तमाल कर लेता हूँ, अगर आपके पास 2007 भी हो, तो same way होगा काम करने का, ठीक है, अब यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर game idea आपको दिख रही है, फिर pH दिख रहा है, ठीक है, और फिर यहाँ पर name दिख रहा है game का, और फिर यहाँ पर category दिख रही है, ठीक ह तो अगर हमको यह करना है, तो यह कैसे कर पाएंगे, आईए देखते हैं, तो सबसे पहले क्या करेंगे, create पर जाके query design पर जाएंगे, जैसे query design पर जाते हैं, तो यहाँ पर आपको नजर आता है SQL, SQL पे चले चले चलेंगे, ठीक है, अब आपको क्या करना है, बहुत simple है, य add column, यह keyword आपको लिखना है, और पौन सा column add करना है? जैसे यहाँ पे adding करना है, gender तो यह gender add किया और gender का data type भी आपको mention करना होगा, तो यहाँ परласти का data type में mention कर देता हूँ. where care अब क्या करना है bracket को close करना और termination देना और यहाँ पर आपको table भी लिखना होगा यह दिखिए यहाँ पर table छोट गया ultra table sports ठीक है आप देखिए आप इसको run करेंगे जैसे ही तो आप देखेंगे कि यहाँ पर जो है एक new column add हो चुका यह देखेंगे जेंडर नाम का column add हो चुका है तो इस तरह से कोई भी column add कराना हो जैसे अगर आपको इसमें class add कराना है ठीक है या इसमें और भी कुछ add कराना है state add कराना है तो आप यही काम कर सकते हैं आप देखिए यहाँ पर यह query बना दी न तो यहाँ पर लिख जेता हूँ as tate तो यह हो गया state add आप इसको select किजिए और ध्यान रखेगा जो table है उसको close कर लिजेगा then query design पर जाके इसे run करवा दीजेगा और run करवाने कौद आप यहाँ देखेंगे ना तो state भी add हो चुका है ठीक है यहाँ आपका यह वाला जो column हुआ वो delete तो नहीं हुआ लेकिन यह भी add हो गया ठीक है इसी तरीके से city कराना चाहिए तो city भी करा सकते है कैसे करेंगे तो वही काम कि यहाँ पर जाकर के इसको खाली change कर दीजे यहाँ पर यह जो field है इसको change कर दीजे state हटा दीजे अब city कर दीजे तो city जैसे ही कर देंगे तो एक नया column add हो जाएगा तो columns को add करना बड़ा असान है यही query आपको लिखनी रहती है जब भी आप column को add कराना चाहते हो तो यही query आपको लिखनी रहती है और ध्यान रहे कि table ज़रूर close कर लिजेगा